आज हम बनाएंगे ग्लोबेल से काढ़ा, जो बहुत ही टेस्टी और हेल्पफुल रेसिपी है। ये काढ़ा आपको सर्दी गर्मी जुकाम से बचाएगा। सबसे पहले हम लेंगे ग्लोबेल स्टिक। ये देखिए इस तरह से ये स्टिक लेंगे, आप चाहे तो इसके पत्ते भी डाल सकते हो। 4 हम लेंगे तुलसी के पत्ते, 2 लौंग और 2 काली मिर्च और 1 टुकड़ा अदरक का। और एक पैन में हम पानी डाल लेंगे। पानी 1 गिलास लेंगे और इसे उबलने के लिए रख देंगे। अब जो हमने स्टिक लिया है उसके छोटे छोटे पीसेस कर लेंगे और इन्हें हम अच्छी तरह से थोड़ा थोड़ा कूट लेंगे। ये देखिए इस तरह से। और हम पहले इनका छिलका उतार लेंगे। इस तरह से हम इनका छिलका अलग कर देंगे। छिलका अलग करने के बाद ये अच्छी तरह से कूट जाती है। ये ग्लोबेल बहुत ही पावरफुल है। आप इसे, अगर आपको खांसी जुकाम हो जाता है तो आप इसका काढ़ा बनाकर कभी भी किसी भी टाइम ले सकते हो, जो आपको बुखार से भी राहत देगा। ये देखिए इस तरह से हम इसे कूट लेंगे और अदरक के हम इस तरह से पीसीस कर लेंगे छोटे छोटे। आप चाहें तो इसे कस भी सकते हो या इसे दरदरा कूट भी सकते हो, वो आपकी इच्छा है, आप कैसे भी इसको यूज़ कर सकते हो। ये मैंने इसके छोटे छोटे पीसीस कर लिए हैं और इन्हें हल्का हल्का कूट लेंगे। कूटने से इनका जो सारा रस है वो पानी में आ जाएगा। ये इस तरह से हमने अदरक के टुकड़े कूट लिए हैं। ये हम इस तरह से कूट लिए हैं। अब जो हमने लौंग ली है, लौंग इस तरह से फूल वाली लें और इन्हें भी हम कूट लेंगे। आप चाहें तो इसमें पीसी हुई भी डाल सकते हो, अगर नहीं पीसी हुई तो आप इस तरह से कूट कर भी डाल सकते हो। ये मैंने कूट ली है। अब हमने ये अपना सारा सामान तैयार कर लिया है। ये देखिए इस तरह से हमने लौंग और मिर्च को कूट लिया है। ये हमने ग्लोबेल, अदरक और तुलसी के पत्ते और ये मिर्च और लौंग का चूरा तैयार कर लिया। और अब हम पानी उबल गया है। अब जो हमने सारा सामान तैयार किया है वो पानी के अंदर डाल देंगे। अब पानी को हमने तब तक बॉईल करना है जब तक ये हमारा हाफ़ ना रह जाए, यानी कि 1 गिलास से आधा गिलास पानी का रह जाएगा, तब समझिए हमारा काढ़ा बनकर तैयार हो गया है। अब इसे हम उबलने देंगे और इसे ढककर पकाएंगे। 5 से 10 मिनट तक हम इसे ढककर पकाएंगे। बीच बीच में हम इसे चेक करते रहेंगे। ये देखिए ये हमने ढककर पका रहे हैं। 5 से 10 मिनट तक इसको ढककर पकाने से ये होगा कि जो इसका फ्लेवर है वो सारा इसी के अंदर रहेगा। अगर आप इसे बिना ढके पकाओगे तो इसकी खुशबू वगैरह नहीं रहेगी इतनी। और ये काढ़ा हमारा बनकर तैयार हो गया है। ये बहुत ही अच्छा, और इसे आप सुबह शाम लीजिए। अगर आप चाहे तो इसमें शहद भी डाल सकते हो। अब हम इसे एक कांच के बाउल में, कप में या गिलास में आप छान लेंगे। इस तरह से आप इसे गरम गरम लीजिए, सिप सिप करके पीजिए। आपकी खांसी में और जो भी आपका बलगम है सारा निकल आएगा। और जो ये हमारा छान के निकला हुआ है इसे आप एक बार और यूज़ कर सकते हो। अब जो हमने काढ़ा बनाया, अब हम इसमें 1 चम्मच शहद डाल लेंगे। शहद ऑप्शनल है, अगर आपको डायबिटीज़ है तो आप इसे स्किप भी कर सकते हो। अब ये हमारा काढ़ा बनकर तैयार हो गया है। आई होप कि आपको इसे बनाकर पीने से ज़रूर ही राहत मिलेगी। आगे फिर मिलते हैं एक नई और वीडियो के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।